तभी तुषार की नज़र पड़ती है। वो ऑब्जर्व कर रहा था कि उसका जो फ़ोन है वो बार बार ब्लिंक कर रहा है, बार बार ऑफ हो जाता है, फिर ब्लिंक करता है, फिर ऑफ हो जाता है। तो तुषार एकदम से उस फ़ोन को उठाता है, अपने कान के पास लगाता है, तो उसमें से आवाज़ आती है फ़ोन में से, सुनो, सुन रहे हो? और एकदम से सारे लड़के एकदम से ये होता ना, एक्टिव हो गए। ये किसकी आवाज़ थी? किसी लड़की की आवाज़ आती है कि सुनो, जहाँ तुम सब बैठे हो ना, वहाँ से उठ जाओ, क्योंकि वहाँ पर मैं भी बैठी हुई हूँ और मुझे अच्छा नहीं लगता जब मेरे आसपास कोई बैठा होता है। मैं ये बता रहा हूँ, लिटरली मुझे ऐसे गूज़बम्स आ रहे हैं। तुषार और दूसरे लड़कों की ये सुन के बहुत बुरी हालत हो गई थी। तुषार ने अपना फ़ोन रखा और ये सब एक दूसरे को देख रहे थे। तभी अचानक से इमरान के पास जो फ़ोन रखा हुआ था, इमरान नाम का लड़का था, उसके पास फ़ोन रखा हुआ था, उसमें से आवाज़ आती है। और जो आवाज़ आती है उसको सुनने के बाद ये लड़के वहाँ पर जम गए बुरी तरीके से। इनसे हिला नहीं गया। इमरान के फ़ोन में से आवाज़ आती है कि इमरान,